सभी को नमस्कार। ये कृष्णा डेयरी फार्म की ओर से हमारी भैंस है तीसरे सुई, जिसमें आज 6 दिन की सुई में 18 किलो दूध तैयार है। नीचे कटती है भाइयों, जो भी गड्डर और मुर्रा नस्ल की भैंस है हमारी। ये प्योर ब्लैक भैंस है। देखो जो थनों की क्वालिटी है काफी अच्छी है, और ब्लैक ब्लैक का बीचा में थन है। कर दे भाई, देखियो पीछे से आपको दिखाना चाहते हैं। चल, छोटी सी आज हमारे फार्म की डिटेल आपको दे देते हैं भाइयों। चलाते बना, ये तीसरे ब्याज की छोटी है, जिसमें दूध 24 किलो तैयार है। जिस भाई का जी करता है वो आके देख सकता है हमारे फार्म पे। और इसके नीचे भी कटड़ी है। चल, चल, प्योर मुर्रा क्वालिटी की भैंस है यहाँ पर हमारे फार्म पे। काफी लेंथ है देखियो, और अच्छी छोटी है, काफी ऊंची है, छोटा सींग है बिल्कुल। इसमें 24 किलो दूध है और 20 दिन की ब्याई है। अच्छी चुआई है बिल्कुल। और ये पहलवान जोटी, जिसमें 4 दांत अभी किए हैं इन्हें। इसके ब्याने के 10 दिन बचे हैं। अच्छे थन है, अच्छी क्वालिटी है अड्डर की। काफी एक एक ब्लैक का बिच्चा में इसके थन है देखियो, बिल्कुल छोटा सींग है और बिल्कुल ही शानदार जोटी है, प्योर ब्लैक। ये देखियो भाइयों, ये 6 दिन की ब्याई है, 16 किलो दूध है इसमें। आपको दिखाना चाहते हैं। चल भाई वो साइड चल। काफी अच्छी लेवटी है, छोटा सींग है, 2 बारी पास भी हो लिया ये 18-19 किलो में। पहले ब्यांत में 18 किलो में पास हुई है, दूसरे ब्यांत में 21 किलो में, तीसरे बार हुई है। अब जिस भाई का जी करता है आके देख सकता है यहाँ पे। और ये अगली देखियो, इसमें 23 किलो दूध तैयार है भाई। 23 किलो दूध तैयार है, 20 दिन की सुई है, नीचे कटड़ी है, छोटा सींग है। नीचे की क्वालिटी देख लियो, काफी अच्छी क्वालिटी है। और ये कृष्णा डेयरी फार्म फ्रांस वाला कैथल में। हमारा नाम है नरेंद्र और अंकुर डेयरी फार्म। मोबाइल नंबर बोलो। मोबाइल नंबर 9142 000034, और एक नंबर है दूसरा 9141 000034। व्हाट्सएप नंबर व्हाट्सएप नंबर है 98 136 60 408। दोबारा फिर बोल देता हूँ, व्हाट्सएप नंबर 98 136 60 408। जिस भी भाई का जी करता है कांटेक्ट कर सकता है। सेल परचेज का काम है भाइयों अपना। धन्यवाद। धन्यवाद।